Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka alhamdu kama anta ahluhu fa salli ala Muhammadin kama anta ahluhu wa fal bina ma anta ahluhu fa innaka anta ahlu taqwa wa ahlu maghfira. Darul Sharif padho taaki barkati mein. Allahumma salli wa sallim mubarak ala sayyidina wa maulana Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi adada kulli ma'lumin laka da'iman abada. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء صلى الله عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا محمد از تمی خواہم خدا را خدا را از تو عشق مصطفیٰ را ایمان ما اطاعت خلفائے راشدین اسلام ما محبت آل محمد است واجب الاحترام شرفائے ملت بزرگوں بھائیوں دوستوں عزیزوں اللہ تعالیٰ سب حضرات دی ای مبارک پروگرام دے اندر حاضری منظور تے مقبول فرماوے عزیز محترم جناب قاری محمد ایوب صاحب مدظر لہ العالی نے سالانہ پروگرام دا انعقاد فرمائے اے عاجز کئی سال دے بعد اج دوبارہ حاضر تھے بے حد خوشی تھئیے میں تساں حضرات کو مبارکباد دے منایا جو تساں اللہ دا گھر نواں تعمیر کیتے اللہ تعالیٰ تورا جذبہ توری محنت کوشش کو قبول فرماوے اللہ دا گھر بناونا بہتی نیکی قیامت تک لوگ نماز پڑھسن بناون والے کو اجر مل سی دوجی مبارک بات قاری صاحب کو دیونی ہے اللہ تعالیٰ نے انہیں کو بیٹا عطا فرمائے عزیزی محمد عمر فاروق نا رکھے نے اللہ تعالیٰ نو مولود دی زندگی جو برکت کرے اللہ انہیں حفاظت فرماوے زندگی دراز فرماوے دین والی زندگی عطا فرماوے اللہ سب لوگے نے بچے دی زندگی دراز کرے سب دی گھر دے اندر رزق دے اندر مال دے اندر اولاد دے اندر برکتہ نصیب فرماوے میرے دوست و بزرگو خوش قسمت بندہ ہے اللہ جے کو اولاد دے وے خوش قسمت بندہ ہے اللہ جے کو دولت دے وے لیکن انہیں نال نال تو سن حضرات انہیں جو ذمہ داریاں نبھاؤ دولت کو بھی دین تے خرچ کرو تے اولاد کو بھی دین دا خادم بناؤ کوشش کرے سو بلے دنے میں نبی علیہ السلام دی ہدایات دے اندرے بچہ پیدا تھیوے غسل دےو اذان آکھو ستویں نبھار نا سونا رکھو سر دے وال لہا کے صدقہ کرو اور نال نال ان بچے دے حوالے نال اگر اللہ استعداد دے وے تا عقیقہ کرو بچی واسطے ہک بکری بچے واسطے نو بکری
ना हो मैं तहीक बकराई काफी है। अकी के दा गोश्त आप ही खा सकते हो, दोस्तों को खवा सकते हो। मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गो, बच्चे की परवरिश करो। जेड़े बच्चा बोलन सीखे, पहले पहले अल्लाह का नाम सिखाओ, पहले पहले कलमा सिखाओ। जेड़े वे चलन फिरन सीखे, गुफ्तगू सीखे, कलमा शरीफ सिखाओ। सात साल का थी वे नबी सही फरमाए उनको नमाज याद कराओ, अपने बाले को नमाज का हुक्म करो। सात साल के बच्चे को नमाज आनी चाहिए, दस साल का थी वे तो थप्पड़ मार के नमाज पढ़ाओ। छोटी उम्र अगर नमाज का आदि पढ़े सो, वड्डा थी के आपे नमाज ही पढ़ सी, कोशिश करे सो। मेरे दोस्तों बुजुर्गो अजीजो, आप भी नमाज दी पढ़ो, जिक्र अल्लाह दी आदत बनाओ, हलाल कमाओ, हलाल खाओ, अल्लाह पाक दे नाम ते भी खर्च करो। मेरे प्यारे दोस्तों, हराम कारी करे बच्चो, हराम खोरी करे बच्चो, ये दो चीजा वजह जरूरी है। रिज़्क हलाल हो सी, जिस्म में बरकत थी सी, आदमी बेहयाई करे बच्ची, अल्लाह ताला इज्जत चंगी अता करे सी, औलाद चंगी दे सी, औलाद नेक फरमा बरदार थी सी। इन्हें दी वजह कने बंदे दे घर दे अंदर, रिज़्क दे अंदर, आमाल दे अंदर बरकत थी। बुराई दी नहुसत है, जिन्हें बंदा गुनाह करे दे, बंदा नेकी दी तौफीक करे महरूम थी वे दे। जिन्हें वे बंदा हराम खांदे, रिस्क दी बरकत खत्म थी वे दिए, बच्चे नाफरमान थी वे दन। जिन्हें वे बंदा कहीं दी इज्जत खराब करे दे, बंदे दी आपकी इज्जत महफूज नहीं रहती। जिंदगी दे अंदर कल भी सुकून नहीं मिलता, बंदे दी इज्जत बर्बाद थी वे दिए। नबी अलैहिस्सलाम दा इरशाद है कि रामी है, जनाबे इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा कलमे पढ़ वाला उम्मती दू चीज दा एहतमाम कर, अगर अपनी जबान दी जिम्मेदारी जैसे जो नाजायज कलमा न बोले से, अगर अपनी शर्मगाह दी जिम्मेदारी जैसे कई इंसान ते हैवान मर्द औरत दी इज्जत बर्बाद न करे से, दू शै दी तू जिम्मेदारी दे, मैं मोहम्मद रे जन्नत जामिना। मुख्तसर जन्नत बनने का रास्ता है, अपनी इज्जत की हिफाजत करो, कई दी इज्जत को बर्बाद न करो, जुबान की हिफाजत करो, नाजायज कलमा न बोलो। आम तौर पर बंदा जुबान पर कंट्रोल नहीं करेगा, गाल गाल से गाल मंदा कटेंदन, मुफ्तला गुनाह मिलता रह गए। अपनी जुबान पर कंट्रोल करो, जुबान करे चंगा जुमला कटो, जेड़े वेले कटो कहीं को दुआ दो, जुबान ही जुमला निकले, अल्लाह का जिक्र निकले, उठते बाने चलते फिरते खाने पीने समझे, अल्लाह पाक का जिक्र जुबान के उत्ते होवे। अल्लाह पाक कुरान मजीद के अंदर मोमिनीन करे मुतालबा पे फरमेंदन, या अय्युहल लजीना आमनु उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ए ईमान वाले मैं खुदा को ज्यादा याद करो, फज़्कुरुल्लाह क़ियामो वक़ूदो वला जुनूबकुम, चलते फिरते उठते बाने लेके मैं खुदा को याद कर, उज़्कुरुल्लाह कसीरा लअल्लकुम तुफ़लिहून, मैं खुदा को ज्यादा याद रखा है तो सब कामयाब रहो। अगर जिक्र दी कसरत करे सो, मरदे वेले कलमा तैयबा नसीब थी, कोशिश करे सो, दरूद शरीफ पढ़ सो, नबी दी मोहब्बत वध वेसी, कसरत नाल दरूद पढ़ सो, सुने नबी दी शफात नसीब थी, कोशिश करे सो, एहतमाम करे सो। हजरत नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, जो वाले ईमान में मोहम्मद ते ज्यादा दरूद भेजा कर, तदा दरूद में मोहम्मद ते पहुंच वे ने। सहाबा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, हुन त जना मौजूद न, जने जनाब दुनिया तो लगे वेसन, जमीन दे अंदर दफन थी वेसन, जमीन दी मिट्टी बदले दे जिस्म को खावे नी, कैफा तौरज सलातुना अलैका वक्त अरिमता, या रसूल अल्लाह, जने दुनिया तो पर्दा कर वेसो, असाडा दरूद तो सते किवे पहुंची। पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अल्लाह हरम अल अर्ज अंता कुल अजसाद अल अम
अंबिया अल्लाह ने जमीन ते हराम कर दिते, जमीन नबी दे जिस्म को नहीं खांदी। अल्लाह दा नबी जिंदा होंदे नबी को रिज़्क भी मिलता रहे वेंदे। यानी मैं मुहम्मद पर्दा कर वैसा वक्ति मैं जिंदा हो सा तुसा दरूद पढ़सो तोरा दरूद दरूद फरिश्ते मैं मुहम्मद नहीं पहुंचा रहे सच्चे कुछ नहीं बोले मिल के नहीं बोले जनाब इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है सुमा कुन तो मेरा उम्मती जरे मकाम दे विच होवे अरब दे अंदर होवे अजम दे अंदर होवे आसमान ते होवे जमीन ते होवे फिजा दे अंदर होवे तात सराब दे अंदर होवे समंदर दे अंदर होवे खुशकी दे अंदर होवे बस्ती दे अंदर होवे शहर दे अंदर होवे कस्बे दे अंदर होवे या देहात दे अंदर होवे घर दे अंदर होवे या बैत दे अंदर होवे जित्ता होवे मैं मोहम्मद ते दरूद भेजा कर तेरा दरूद मैं मोहम्मद तई पहुंचवे सी। हजरत नबी अलैहि सलाम ने फरमाया मा मिन अहदी यसल्लम अलैया इल्ला रद्द अल्लाह अलैया रूही तेरे बिना कोई बंदा मैं मोहम्मद ते दरूद भेजे दे मैं मोहम्मद ते सलाम भेजे दे अल्लाह पाक मैं को मुतवज्जे करे दे अल्लाह मेरी रूह को वापस लौटा दे दे हत्ता अरुद अलैहि सलाम मैं मोहम्मद अपने उम्मती दे सलाम दा जवाब देना। इस वास्ते मेरी दरखास्त है दरूद शरीफ की कसरत करो। दिल दिमाग में नूर पैदा थी सी सुन नबी की शफात भी नसीब थी कोशिश करे सो हजरत नबी की जिंदगी को सामने रखो सुने नबी की सीरत को नमूना बनाओ। अल्लाह पाक ने पैगंबर सारे वास्ते हादी बना के भेजे मुर्शद बना के भेजे नबीए दी बेइज्जत दी गर्ज अल्लाह कुरान में आप प्यारे से दे ओ अमा अरसलना मिन रसूल इल्ला लियता बिइज्नल्लाह मैं खुदा नबी तो भेजे ना दुनिया दे लोग अपनी मर्जी दी जिंदगी न गुजारन अपनी मर्जी दे काम कार न करन जेड़ा काम करन मेरे नबीए दी फरमा बरदारी दे विच करन। सुन दे बेटे नबी दी आमद दी गर्ज क्या है सही आए क्यों तो लोग नहीं दसे दे मैं तो को दसे ना पिया अल्लाह इनी गर्ज कुरान आप प्यान प्या फरमे दे अल्लाह फरमे दे मैं पैगंबर को हादी बना के भेजे ना मैं पैगंबर को रहबर बना के भेजे ना मैं पैगंबर को तोरा मुर्शद बना के प्या भेजे ना। मेरे बंदे अपनी मर्जी वाली जिंदगी न गुजारो अपनी मर्जी नाल काम कार न करा है दुनिया विच भी खराब थी सो ते आखरत भी बर्बाद थी सो जिंदगी गुजारो मेरे नबी दी गुलामी विच गुजारो जिंदगी गुजारो मेरे नबी दी ताबेदारी विच गुजारो जिंदगी गुजारो मेरे नबी दी पैरवी दे अंदर गुजारो। अल्लाह पाक ने नबी करे ऐलान करवाए ऐ मेरा पैगंबर ऐलान कर दे कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी ऐ दुनिया दे लोगो अगर तो को खुदा नाल मोहब्बत है मैं मोहम्मद दी ताबेदारी करो मैं मोहम्मद दी इत्तबा दे पैरवी करो अगर मेरी इत्तबा करे सो अगर मेरे नक्शे कदम ते चल सो अल्लाह तोरे नाल मोहब्बत भी करे सी अल्लाह तोरे गुनाह भी माफ कर दे सी। खुदा तक पहुंचने का एको रास्ता है जो सारे नबी दी गुलामी करे बेट अशरफ वाला अल्लाह तक बड़ी शान वाला नबी दिते सुने नबी दा मकाम सुना सुजान सुने नबी दा मर्तबा सुजान। अल्लाह दी कसम है मेरे को अल्फाज काय नहीं मैं आका दी तारीफ की मैं तक दसा सुने दा मनसब ते रुतबा तक की मैं दसा मेरे को अल्फाज कोई नहीं। मेरे जद अमजद हजरत अब्दुल सलाम तौसवी रहमतुल्लाह अलैह तेरे इलाके तशरीफ गिना दे रह गए हजरत के कदम मुबारक लगे पए उन्हें दी बरकत दा थई है जो देख आज अल्लाह दा घर नवा तामीर किया खड़े हजरत ज़ियारत बहुत सारे हजरात की थी बैठे हो सो हजरत जुमले तक सुने ना जे अकीदे दा बयान है सुने नबी दी शान है। मेरे नाना जी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे रहंदे हन मदनी करीम चला तबका दे सरदार दुआ जहान दे सरदार नबियां दे रसूलां दे सरदार नूर ते बशर दे सरदार अवलीन ते आखरीन दे सरदार हजरत आदम भी सच्चा हजरत इब्राहिम भी सच्चा हजरत मूसा भी सच्चा ते हजरत ईसा भी सच्चा लेकिन आमेना दे नाल दे मकाम दा मुकाबला कोई नहीं भी करेगा। चौदह तबके हिक पासे नूए जहान हिक पासे नबी ते वली हिक पासे गौस ते कुतुब हिक पासे नूर ते बशर हिक पासे अर्शी फर्शी हिक पासे अर्श ते कुर्सी हिक पासे खाना काबा हिक पासे बही ते बरीन हिक पासे आला इल्ली जीन हिक पासे त्याकेला जनाबे मुहम्मद मुस्तफा हिक पासे सारा कारखाना है कायनात मेरे पाक पैगंबर दे इल्म ते कमाल ते जमाल ते बुजुर्गी दा मुकाबला नहीं करेगा। या साहिब अल जमाल व या सैयद अल बशर मैं वजह कल मुनीर लकद नु वरल कमर लाजुम करु सनाओ कमा का ना हको बाद उस खुदा बुजुर्ग तो ये के सब मुख्तसर खुदा दी सारी खुदाई इकट्ठी कर सारी खुदाई दी शान घटे ते कल्ले मोहम्मद दी शान वाद
एक रे ज्यादा क्या तक बस मेरा प्यारा अल्लाह तब शानदार नबी ने कदर कर इज्जत कर मोहब्बत कर तबेदारी कर गुलामी कर इन्नल मुहिब्ब मुर्ती उल्ली मैं युहिब्बो जद नार मोहब्बत हो ये बंदा उधर तबेदार हो नबी नार मोहब्बत है नबी दी हर अदा नार मोहब्बत कर नबी नार मोहब्बत है नबी दी जिंदगी नार मोहब्बत कर सुन नबी नार मोहब्बत है नबी दी सीरत नार मोहब्बत कर अल्लाह बड़ी ताकीद नार पे फरमेंदन लकत कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतन हसना बड़ी पक्की गल है मेरे नबी दी जिंदगी दे अंदर तोने वास्ते बेहतरीन नमूना मौजूद है जरा कम करो पहले मेरे नबी को देखो मेरे नबी दी जिंदगी को सामने रखो अकीदा नबी वाला अमल नबी वाला ते अखलाक बड़ी गाल माशाल्लाह बड़ी खुशी है मेहमान आवे इकराम होवे एहतराम होवे खिदमत होवे लेकिन कम से कम इतना जरूर होवे जले फकीर आवे वत बयान का टाइम ही तो होवे दौलत नहीं चाहिए सुने नबी दा कलमा पढ़ दियो नबी दे सच्चे गुलाम बन वे चंगा मशवरा खराब बोले नहीं जो ना जवाब नहीं मेरे त्रै चीजा बैठा करे अकीदा इबादत अखलाक त्रीय चीजा सुने नबी वजह तो बनाओ अपनी मर्जी वाले अकीदे ना बनाओ आमन रसूल बिमा अनزل الیہ من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير صدق خدا کو منو تے وحد لا شریک منو اللہ کی قسم ہے نبی دی 13 سال دی محنت ایک نقطہ تک نہیں ہے مکہ مکرمہ جے سائیں نبوت دا اظہار فرمائے مولے نماز کا ہے نہ روزہ کا ہے نہ حج کا ہے نہ زکات کا ہے نہ جہاد کا ہے کوئی حکم کو ایک حکم لا الہ الا اللہ क्या हुक्म आप बोले ना नहीं मैं टिक्का मेहनत है क्या मेहनत है पढ़ो जा पढ़ो जा पढ़ो क्या है ला इलाहा इल्ला मुहम्मदुर रसूल टिक्का दावत चाचे कुछ नहीं बोले ला अल्लाह पैगंबर ने फारान दी चोटी ते खड़ के अहले अरब नु सन मारया मक्के दे लोग पहाड़ दे दामन दे अंदर जमा थी गए सुने मुहम्मद ने अज तक सब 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 नहीं मारया अच्छा खैर होवे क्यों पे सने दे करीब जमा था पाक पैगंबर ने फरमाया आया हले मक्का मैं तोरे अंदर 40 साल दी जिंदगी गुजारी ए दसो तू समय को कैसा पाते मैं सुना सद तू सच्चा सच्चा झूठा काई नहीं मैं समझ आई तू सच्चा अमीन सारे मक्के दी सर जमीन तक आई सच्चे तू सच्चा शरीफ ते अकील ते वकील सुना सद कहीं को डिठा काई असा तोरी सदाकत दी तोरी अमानत दी तोरी दयानत दी गवाही देने हैं नबी ने फरमाया अच्छा बड़ा एतमाद की दी खड़े हो अगर मैं आखा पहाड़ दे दूजे पासो दुश्मन तोरे ते हमला क्या करे दे मनेशो उन्हें कदी जरूर मनेशो जो तू आज तक गलत गाल की थी का जिन मेरे पैगंबर ने माजी ते हाल दूर जमाने दा इम्तिहान गिन के दे इन्हें को मेरे माजी ते भी एतमाद है इन्हें को सारे हाल दे ते भी एतमाद है सारे अहले मक्का बयक जबान थी के खड़े आदर जरबना का मिनारा जरबना का मिनारा जरबना का मिनारा मा वजदना का इल्ला सिदका सुना तो को कई दफा आजमाए से जिन मेरे आजमाए से तो को सच्चा पाते से तोरी जुबान जो गलत गाल कायम से सुनो सही फरमाया अच्छा मेरी जुबान ते इतना एतमाद है तबत अगली गाली मेरी सुनो कुलु ला इलाहा इल्लल्लाह सुनदा बेटा ही बेटा ला अकीदा बड़ा वज अल्लाह दी कसम है मैं तेरी खैर खाही वास्ते आया मैं तेरी भलाई वास्ते आया दौलत वास्ते नहीं आया पैसे वास्ते नहीं आया चंदे वास्ते नहीं आया अल्लाह दी रजा वास्ते आया मैं ता तेरा अकीदा ही बण वने तेरा अमल ही बण तना अखलाक ही बढ़ मने सुन नबी तेरा शफी थी
अगर कई शायद ठीक थी गई तेरी बरकत ना अल्लाह मेरी कबर कोई रोशन करा। बस ये उम्मीद जिनकी आया मेरा प्यारा चंद रोजा जिंदगी भी फानी जहां ने तहत मैं सदा दुनिया के अंदर नहीं रहना। ए जिंदगी बेवफा जिंदगी, ए जिंदगी आधी जिंदगी, ए जिंदगी मुस्ताहक जिंदगी, जिंदगी दे कई मोड़ ते अचानक सदा वेसी जेले सरासी पीछे मोहलत ना मिलशा। आज टाइम है मौत करे पहले तैयारी कर, मौत करे पहले अकीदा ठीक कर, मौत करे पहले अमल दा समन तैयार कर, मौत करे पहले अपने अखलाक को बेहतरीन बना, अपने गुनाह करे तौबा कर। मेरा प्यारा अगर कलमे वाली मौत आ गई अल्लाह की कसम है तेरी कब्र जन्नत का बाग बनवेसी। मैं ये दावत देऊंगा नबी दी मेहनत ला इलाहा इल्लल्लाह क्या है उलेदा भी में ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा अल्लाह पैगंबर ने फरमाया अहले मक्का इकरार करो कायनात बनावण वाला कोई नहीं, कायनात चलावण वाला कोई नहीं, दुनिया को रोजी देवण वाला कोई नहीं, पुत्र देवण वाला कोई नहीं, धियां देवण वाला कोई नहीं, इज्जत देवण वाला कोई नहीं, जिल्लत देवण वाला कोई नहीं, बीमारी देवण वाला कोई नहीं, शिफा देवण वाला कोई नहीं, रोजी देवण वाला कोई नहीं, फतह देवण वाला कोई नहीं, शिकस्त देवण वाला कोई नहीं, इमदाद करण वाला कोई नहीं, सत्य सौन ते पुकार सुनण वाला कोई नहीं, इबादत दे लायक कोई नहीं, सजदे दे लायक कोई नहीं, रुकू दे लायक कोई नहीं, इत्तकाब दे लायक कोई नहीं, मन्नत मनौती दे लायक कोई नहीं, सारी कायनात तू बनावण वाला, सारी कायनात को चलावण वाला अकेला अल्लाह है। ला इलाहा इल्लल्लाह। वक्त हुए हाथ रगल को खोलू कुल हो अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुन लहु कुफुवन अहद। अल्लाह पाक दी औलाद कायनी, अल्लाह पाक दे पियो माई कायनी, अल्लाह पाक दा खानदान ही कायनी, अल्लाह पाक दी बिरादरी कायनी, उना हमसर कोई नहीं, उना भाईवाल कोई नहीं, उना शरीक कोई नहीं, सारी दुनिया उनी मोहताज है ते अल्लाह कहीं दा मोहताज नहीं। सच्चे कुछ नहीं बोलेगा कुल हो अल्लाह अहद की रमज क्या समझा है तू जब खुदा के एक बंदे को खुदा समझा है तू। कई कई बंदे खुदा को भी मने नंदे खुदा दा भाईवार चपने ने। मैंने प्यारा ए जहर दी पूरी कदई ना खावी अल्लाह को मन्नी ते वाहिद ना शरीक मन्नी। नबी सही फरमाए पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद गिरामी मेरा कलमे पढ़ो ना उम्मती ला तुशरक बिल्लाह खुदा दा भाईवार कई को ना बनावी। वो इनको दिल ता हो रीता टुकड़े टुकड़े थी बनी कतल थी बनी तबाह ते बर्बाद थी बनी अग दे अंदर चल बनी सारे तकलीफा बर्दाश्त करी खुदा दा भाईवाल कई को ना बनावे। नबी दी दावत मने सो उले दे नी में ला इलाहा इल्लल्लाह। सच्चे कुछ बोल यार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुहम्मद अल्लाह दा सच्चा पैगंबर। सच्चे जल्दी आ यार सारे नबियों को मनने एक लाख ते 24000 करे जायद पैगंबर आए सारे दे सारा ईमान है लेकिन आमिना दा लाल तशरीफ घिनना है मेरे नबी दे मकाम दा मुकाबला पिया कोई नबी नहीं करेगा। सच्चे मेरा आका खत्म नबूवत अता करता अल्लाह रसूल मोहम्मद को खत्म नबूवत अता करता। सच्चे जल्दी आ यार टाइम है कोई ना ले नानी में। सच्चे डोनर बोल डोनर एक बिया तमगा अल्लाह कुरान के ऐलान पे फरमाएंगे अकेले सलात ले दुलू किशम सेला गजकिल लैल व कुरान अल फजर इन कुरान अल फजर कौन मशहूदा व मिन अल लैल फतहज्जद बिही नाफिलतन लक असा अय्यब असक रब्बुका मकाम महमूदा। ऐ मेरा पैगंबर नमाज़ों भी पढ़ो ते कुरान दी तिलावत भी करो तहज्जुद ज नफिल भी अदा करो। मैं खुदा दा वादा जेले क़यामत दी आसी मैं अपने महबूब को मकाम महमूद अता करे सा। खुदा मुलाकात करवे सी तेरी मेरी वत दसे सा मकाम महमूद क्या चीज अली में सुन सा सुन सच्चे उठियाला अब तो क्या अल्लाह तबी अलैहि सलाम ने फरमाया अन सैयद उल आदम यौम अल कियामत वला फकर। ए सच्चे जो मैं आदम दा बेटा लेकिन आदम दी सारी औलाद दा सरदार मैं मोहम्मद करीमा। सच्चे चिक्के ला यार बिल के ला यार जोर ला यार अल्लाह तबी अलैहि सलाम करे सहाबा ने दरियाफ कीते या रसूल अल्लाह जनाब को नबुवत करण मिली रहमत वाले नबी ने फरमाए कुल तो नबी उम आदम बैन रूह वल जसद अजा बाबा आदम रूह ते जिस्म दे दरमियान हा अल्लाह ने मैं को नबी पहले बना दिता हा। बेश बेटा
حسن پڑھتا صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا الف الف مرہ بعدد کل ذرہ. حضرت نبی علیہ السلام نے فرمایا اے سچے کہ میں آدم دا بیٹا، اے سچے کہ میں عبد المطلب دا پوتا، اے سچے کہ میں عبداللہ دا در یتیما، اے سچے کہ میں آمنہ دا لالا، لیکن جنہیں قیامت نہیں آسی بابا آدم تے آدم دے سارے بیٹے میں محمد دے جھنڈے دے تلے کھڑے ہو سن. صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا الف الف مرہ بعدد کل ذرہ. جلے نبی سے توحید بیان فرمائیے نا، پیچھے قریش مکہ کو کاوڑ لگ گئی ہے. وہ بڑائی پہن 360 خدا کتنے علوی نہ نہیں اے امداد کرنا رہا ہے، اے فتح دیمنا رہا ہے، اے پتر دیمنا رہا ہے، اے بارش بسامنا رہا ہے، اے فلانے کام کرنے والا خدا ہے، اے فلانی امداد کرے، کئی مشکل کشا حاجت روا پڑھی پے ہن سے پیچھے اونے کو تک جی سچی گل ہونی نا کترا کوڑی ہونی جے بندے کو گال کرو نا سمجھو بندے دے متھے تے تریٹھی آدی پے سمجھ وجائے گال میری سچی ہے. ٹھیک ہے مار کا کوڑی گئے پیچھے میرے پیارے آقا علیہ السلام دے خلاف طرح طرح جان او جے تعریف کرے دے ہن جے تو سچے ہو صادق ہو امین ہو اتھائی فاران دی چوٹی دے سائیں یہ جمرہ جوا کے نا لا الہ مٹی دی مٹھی جا کے سائیں دے اتھے ساڑی دی علی حاضر جماعتنا سب اتواز دے سجا ہوئے سارے خدا میں دی تردید پہ کرے دے نوے دین دا اعلان پہ کرے دے نوز باللہ محمد صابی تھی گئے وادی محمد صابی تھی گئے نمہ دین تب پرانا دین چھوڑی تس نمہ دین قبول کی دی حضرت نبی علیہ السلام سے طرح طرح سے الزام ایک الزام اے لائنے اکھے نے جڑا محمد ہے نا اے نعوذ باللہ ان دماغ وچ کوئی جنون نے دیوانہ تھی گئے اے نو دین دی تبلیغ ہوتا کرے دے نویا گل ہی کرے دے دیوانہ تھی گئے. اللہ اکبر کبیرہ جو نبی علیہ السلام تا حسن اخلاق دے منبع ہن سید رحمت دے سمندر ہن ہر گال دشمن دی برداشت کرے نے ہن بڑا صبر ہا بڑا حوصلہ ہا بڑا حلم ہا بڑا تحمل ہا بڑی برداشت ہے آپ دی ذات پاک دے اندر برداشت کرے نے رہ گئے. ایک نمار زماد آئے وے چھوارا جماعت ماری چھوارا گھر بھیجی رہتی چوکیا لے ایک ٹائم کائنی ایک ٹائم سائے کرے سارا زماد آئے باہری چو مکہ مکرمہ جلے آئے پیچھے اوکو لوگ ملی ہیں وہاں کے کو نمتا سا حال انہیں کہ حال اے ہے سنا ایک عزیز محمد بن عبداللہ اور صابی تھی گئے نمہ دین تبدیل کر گئے نمہ دین قبول کی تس پرانا دین چھوڑی کھڑے انہیں دماغ اس نوز بلیہ جنون دیوانہ تھی گئے پیچھے انہوں کہ یار میں تا علاج کرے نا حکیمہ طبیبہ پٹی پوتنی کرے نا میں نے کل دام درود تویز میں نے نا دھاگے پڑھنا بندے ٹھیک تھی وے نا انہیں کہ یار مہربانی یہ تو تو کر رہے ہیں وہ کہ میری ملاقات تھی رہا تو میں محمد کریم کو دم کر رہا ٹھیک تھی وجہ اتفاق باغ رب آلک دن جو پہلے دی واقفیت حاسی سائی نال پچھا کہ یہ اچھا مرگا میں آپ انہوں وینا مطا امیدو نہ آوے چندہ چندہ پہ عمر دی خدمتی چاہے ملاقات تھی یہ زمان آگئی کیوے آئی آج کل کیا وعدہ کرے نہیں وہ کسی دم درود کرے نہیں ہیں پھول تویز دینے ہیں بیمار لوگ ٹھیک تھی وینا آپ نے فرمایا اچھا تے ہن میرے کول خیر نہ لائی کہ میں وہ کسی میں کو توارے عزیزیں بھیجے نعوذ باللہ توارے دماغ ہی جنون ہے تے میں کو دم آ دے میں دم رکھے ساں تو ٹھیک تھی ویسا ایمان اللہ بے اشرف ادا کر ایک بار میں کو کوئی آکھے چاہ جتا ہے کو برداشت کرے سو یا تو کوئی کہ تو پاگل ہی میں تو دم کرے نا برداشت کرے سو تھپڑ مار کے کٹ چھڑے سو تو ہی میں نے ٹھیک کرنا یہ ہے نا لیکن رحمت والے نبی دا سونا اخلاق طریق صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی زندگی دی ترٹی پھڑی محنت نبی دے ان سونے اخلاق تے قربان کر دے ماں صحیح فرمائے زماد کوئی حرج نہیں اگر دے کو دم آن دے تو دم رکھ میں دم رکھ وامر دے تیارا حیران تھی کیا جو میں کو آکھے نے نعوذ باللہ اینا دماغ ٹھیک نہیں تو جب دماغ ٹھیک نہ ہوئے جا سویاں گالی دا نہیں کرے گا یہ تو بڑی اخلاق نہیں کر پائے فرمائے آپ نے فرمائے تو دم رکھ میں دم رکھ میں وہاں کسی اچھا رکھ میں سوتا ہوں وہ جب بندہ کور تے کھڑ رہاں دے نا ہوں دے پیر کا نہیں ہوں دے وہ سوچ ہی پائے گی آجو اے آدھے میں دم رکھوے نا تے دیوانے بندے اے چھنگ آتھ نہیں کریں دے جنہے میں بار بار پوچھا لگا نا اے صحیح میں دم رکھا تو دم رکھوے شو آپ نے فرمایا میاں میں تو تک وہ آدھا بیٹھا تو دم کر میں دم رکھوے نا جنہے پوچھا لگا نا
साईं समझ गए जो अखलाक मुहम्मदी दा तीर लम्मा दे दिल तक अल्लाह यार मैं समझ में क्या बैठा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह नबी अलैहिस्सलाम एक गल ते फरमाई फरमा जमात गाल सुन तू मेरा मेहमान है मैं तेरी इज्जत करे ना टिकदे ही पहने खावे ना पीले ना खिदमत करे ना इकराम करे ना लेकिन जमात ही कानी ते बुलाशे ना अगर ते को तमा ले तो मैं को भी ही तमा ले आपने फरमाया मैं तो नहीं करना पहले तू हाथ से कार सफर कर रही तू मैं दम कर मैं दम करा मन तैयार मतलब नहीं अगर मतलब आवे तो तड़प वो रहमत वाली जुबान सोने अजीब तौहीद जुमले निकले सच्चे हजरत उमर फरमाते हैं एक बंदा आया
नबी अलैहि सलाम ने तिजारत की थी, बाग का सौदा की थी, किंदा अलाओ यार बाग का सौदा की थी, अगर सही पैसे किनो चा ते फल मैं को डिवाइड ले फल पक्के दे डिवाइड इन बाग ता आपने फरमाया कोई कोई इधर जिक नुक्ता एक राज है, एक राज है कोरोन का टाइम नहीं दिता, वो राज ये है कि फसल कच्ची होवे फसल अधूरी होवे फल हाली नहीं लगा या लगदा पे छोटा है कच्चा है तो उंदा सौदा करना जायज का नहीं नाराज तो थी सोच आजकल हाली कण जांदी वदी है मार का पहले बेच खा वाह अगर कुछ बात कहता हूँ मजा उल्फत का जाता है अगर खामोश रहता हूँ कलेजा मुंह को आता है अजा आंब जा अंबलियां वजन लगते हैं मार का पहले बेच खा पिंड का पूर थी ना खड़े ये पहले सौदे की थी ला खबर है थी वे न थी बिया पहलू दसा गां गब्बर थाईए ये पहले सौदा कर दे गा भी जा सीते कुड़े सो इतने दी पैसे में कुड़े ये जाए नहीं कट्टी जाई का नहीं सौदा पहले सुड़दा बैठे ही उन्हीं बजाय मेरे दोस्तों बुजुर्गों शरीयत जरा फैसला कीते और सच्चाए वो मबनी पर हिकमते पता नहीं फल लगे न लगे कच्चा थी वे पक्का थी वे थोड़ा लगे ज्यादा लगे कट्टी जावे न जावे गाबी आवे ना आवे जावे माजूर होवे अंधी होवे लूली होवे लंगड़ी होवे मर पोवे हे शरीयत आज पहले सौदा न कर जे इशा दा सौदा कर एक कपड़ा है 100 रुपए दा कपड़ा मौजूद होवे सामने वेचण आला के एक कपड़ा है मेरे पास मौजूद है देखण आला गिने देखे गिनण आला देखे वो पसंद करे पिछे रेट तय करे बस सौदा करो उन कोने का नहीं सौदे इवें आजकल तो फोन का रिवाज है जो दुकानदार हजरात हैं सारे मैं को बड़ा अरमान अफसोस लगते शायद छो जो पता है या कहीं नहीं ये उन्हें कोई नहीं दसन फोन से सौदा कर ए मैं को घ्यू का ट्रक भिजवा दे वो आके सौदा थी गया इतनी लाख रुपया निवेश किया उतो गिन के अजो घ्यू आया नहीं ई डिठा नहीं इतना लत्था नहीं ई दुकानदार अगो बेच दिते घ्यू का ट्रक ਉਹ ਅਗੋ ਵੇਚ ਦਿੱਤੇ ਕਿਵੇਂ ਅੱਜ ਕਰ ਸੌਦੇ ਪੈ ਸੀ ਨਾ ਕਿਉਂ ਦੇ ਖੰਡ ਦੇ ਸੀਮਟ ਦੇ ਹਰ ਸ਼ੈ ਦੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨੇਦੀ ਸਮਝ ਆਈਏ ਬੇਸ਼ੱਕ ਅਗਰ ਤਸੱਲੀ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਈ ਵੱਡੇ ਆਲਮ ਕਰੇ ਪੁੱਛਾਏ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤਾਲਬ ਇਲਮਾ ਉਲਮਾ ਦਾ ਖਾਤਮਾ ਬਹਰਹਾਲ ਨਬੀ ਸਹੀ ਫਰਮਾਏ ਇਹ ਸੌਦਾ ਨਹੀਂ ਫੀਂਦਾ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ ਆਸ ਨਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਸਲਾਮ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਯਹੂਦੀ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹਾ ਪਿਛੇ ਨਬੀ ਸੱਲ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਸਹੀ ਦਾ ਸਹਾਬੀ ਬਣ ਗਿਆ ਅਦੇ ਮੈਂ ਜ਼ੈਦ ਇਬਨ ਸ਼ਾਨਾ ਕੋ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ ਉਹ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਕੋ ਦਿੱਠੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀ ਦਿਖਣਾ ਉਹਨੇ ਦਾ ਮੈਂ ਚਿਹਰਾ ਦਿੱਠੇ ਵਾਕੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਨਬੀ ਆਲਾ ਚਿਹਰਾ ਹੈ ਇਹ ਸੱਚੇ ਚਿਹਰਾ ਝੂਠਾ ਨਹੀਂ ਸੱਚੇ ਲੇਕਿਨ ਨਬੀਏ ਵਿੱਚ ਨੂਰ ਸਿਫਤਾਂ ਹੋਣਨ ਮੈਂ ਉਹ ਜਬ ਤੱਕ ਨਾ ਦੇਖ ਸਾਂ ਉੱਤੇ ਹੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਕਲਮਾ ਨਾ ਪੜ ਸਾਂ ਇਹ ਯਹੂਦੀ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਉਤਰੇ ਕੋ ਮਾਲੂਮਾਤ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਹਨ ਇਲਮ ਰੱਖਦੇ ਹਨ ਬਹਰਹਾਲ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨੂਰ ਸਿਫਤਾਂ ਦੇਖ ਸਾਂ ਇੱਕ ਹਿਲਮ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ ਦੇਖ ਸਾਂ ਅਗਰ ਹੁਸਨ ਪਿੱਛੇ ਯਕੀਨ ਆ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਮੈਂ ਸਹੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ ਸਾਂ حضرت عمر فرمائے نر بندہ دیہاتی آیا ہوں باغ دا سودا تے کیتا تے نبی سے فرمائے باغ دی تعیین نہ کر کہ کیڑا باغ پیسے دینی دے ون جے باغ دا پھل بخشی میں تے کو پکا پھل دے سی او دے کے لگا گیا پھل پکڑ دا قریب آ گئے موسم جڑا دیوار مقرر رہا اون کرے دوترا نہیں او بندہ پہلو آیا نبی سے دی خدمت آ کے آ دے میں کو پھل نہیں دیتا ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾਂ ਆਵੇ ਤਾਂ ਦੇਵਾਂ ਠੀਕ ਆਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੇਵਾਂ ਉਹ ਆ ਕੇ ਕੁਝ ਸਖਤ ਗਾਲੀ ਕੀਤੀਆਂ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਉਹ ਦਿਹਾਤੀ ਬੰਦੇ ਆਰਾਬੀ ਨੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ ਨਬੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਤੇ ਕਿ ਨੌਜ਼ੁ ਬਿੱਲਾ ਤੁਸਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਹੋ ਔਰ ਤੁਸਾਂ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਰਬ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੋ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਰਬ ਦੀ ਸਾਰੀ ਔਲਾਦ ਵੀ ਇਵੇਂ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਦਿਹਾਤੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ ਅਜਾ ਤੁਮਾਂ ਤਲਵਾਰ ਚਾ ਕੇ ਫੜਾ ਦੀ ਗਿਆ ਅਸਕਰ ਨੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕਨੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ समझ आइए
ओ बंदा ज़ैद इब्न सअना देता खड़ा हा सोदा खड़ा ओ याद है ना जरा ये गुंजन आदमी देता खड़ा इतने तक वो फल आ गए जिन वाले खल फल आए गालिबन पिंड का फल हा अरब जी पिंड ज्यादा थी भी है खजूर वो खजूर आए नबी अलैहिस्सलाम उमर को भेजे उमर जी या रसूल अल्लाह आपने फरमाया इतना इतना वजन का फल होना पड़ दे ये फल चांद के बंदे को पहुंचावा जिन वाले वजन पूरा थी बने डूमण मजीद तोल के फल टूटे नहीं सुभान अल्लाह वो भी या रसूल अल्लाह वो बेहद भी करे ना तो सब फल इतना ज्यादा फैले ने आपने फरमाया बस मैं भी तक पिया था तू इतना मानू मान फल गुजादा दे यार अगर तुम और फरमे दे मैं सुने आका दे हुक्म दी तामील दे अंदर फल जाके दिया ओ ज़ैद इब्न सअना भी देदा करे मैं फल लेते जरे मेरे वजन पूरा है मैं के वजन पूरा था या नहीं थिया आधे वजन पूरा थी गए अगर तुम्हारा दे ए टू मन पिया फल किन मेरे आका तोहफा दीते ज़ैद इब्न सअना देख के हैरान थी गए जरे मेरी ठीक सी आखिर सी उमर बस मेरी पूरी थी गई है मैं तेरे नबी दा हिलम दे किते मैं तेरे नबी दा तहमुल दे किते मैं तेरे नबी दा हौसला दे किते मैं तेरे नबी दी परदान ते सबर को देख दिते मैं गवाही देना अशहद अल्लाह इलाह इल्लल्लाह व अशहद अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु मैं गवाही देना अल्लाह दे सिवा कोई माबूद नहीं मैं गवाही देना सुन मुहम्मद रब दा सच्चा पैगंबर है मेरे प्यारे दोस्तों बुजुर्गो अल्लाह के सारे नबी को ऐसा सिफता दिता हन ऐसा शान अदा की जाहन उन्हें शान की वजह करें लोग नबी को देख के नबी का कलमा पढ़ते हन हजरत नबी अखलाक अजीम दा मालिक हन अल्लाह करे साकू भी नबी दे अखलाक जो कोई हिस्सा मिल पवे कोशिश करे सो बोले नहीं असल तो कहीं दी गल बर्दाश्त तेरी से करे ने जरा जो कोई गला के चा बस बंदा यो जरे ओ गुफा लग वेनी मैं भी करे बदला की इंसान मैं ये करे सा मैं वो करे सा ना वजह ना लिहाज है ना छोटे ते शफकत है ना उलमा दी कदर है ना बुजुर्ग दा एहतराम है ना पियो मां दा ख्याल है आजकल तो बहुत बेअदबी है मैं था दा वदना आजकल लोग को अजीब दौर आ गए फिरा फिरा दी नहीं मनेला पुत्र पियो दी नहीं मनेला धी मां दी नहीं मनेली लोग आलम दी नहीं मनेदे आम लोग बुजुर्ग दी नहीं मनेदे मुरीद शेख दी नहीं मनेदा उम्मती नबी दी नहीं मनेदा ते बंदा खुदा दी नहीं मनेदा अस्तगफिरुल्लाह और दोस्तों मनो मनन ईमान है ईमान ना ही मनन दाई में मैं यह दावत ने बनाया खुदा दी मनो सुन मोहम्मद मुस्तफा दी मनो बुजुर्ग दी मनो उलमा दी मनो वालिदैन दी मनो मनेशो पूरे दिन वे अखलाक तंग बढ़ेशो अगर कुछ जाति कर रही बने तो बर्दाश्त करो अल्लाह तो को अजर अजीम अता करे सी हजरत नबी अलैहि सलाम ने फरमाया सिल मन का ता का जरा तेरे नाल ताल्लुक त्रोड़े तू उन्नाल ताल्लुक जोड़ वाफो मन जलमा का जरा तेरे उते जुल्म करे अल्लाह वास्ते माफ कर दे हजरत नबी अलैहि सलाम ने फरमाया आसन इला मन असा इले जरा तेरे नाल ज्यादती करे अल्लाह वास्ते माफ कर दे जरा बंदा अल्लाह वास्ते माफ करे दे अल्लाह को अजर दे दे अल्लाह जालिम करे आप बदला खिंदे करेशो नबी दे ही अखलाक दा अगर नमूना ते अक्स देखणे पर पैगंबर दे सहाबा को देख अबू बकर को देख उमर को देख उस्मान को देख अली को देख नबी दी सीरत दा अक्स ते पैगंबर दा नमूना है हजरत पैगंबर अलैहि सलाम ने फरमाया अरहम उम्मती बि उम्मती अबू बकर मेरी उम्मती जो मेरी उम्मत ते वडा मेहरबान अबू बकर सिद्दीक है सारी जिंदगी खिदमत करे ना रहे कशे पढ़ाई दिसी कशे की थी दिसी सारी जिंदगी नबी दी उम्मत दी खिदमत करे ना रहे जेले नबी दी सोहबत दी डाए अबू बकर मालदार रहा इतना खिदमत की थी इस लोग ते इतना खर्च कर गए जेले सिद्दीक दा जनाजा उठे अल्लाह दी कसम है मुसलमानों जवान दे कफन दी चादर भी नमी कोई नहीं हर शे रब दे नाम ते लुटा गए हर शे पैगंबर दी मोहब्बत दे लुटा गए हर शे नबी दी खिदमत दे अंदर लुटा गए रहमत वाले नबी ने मिंबरे ते ऐलान कर दिता माने अहद इंदना यदुल इल्ला वक्त का फायदा मैं मोहम्मद दे कहीं दा एहसान नहीं मैं हर कहीं दे एहसान दे बदले उतार दिता मा खला अबा बकर सिवा अबू बकर सिद्दीक दे फइन लहु यदुल इंदना अबू बकर ता मैं मोहम्मद ते बड़ा एहसान है मैं दे बदले नहीं उतार सका ये काफे हुल्लाह बिहा यौमल कियामा मैदान क्यामत दे अंदर सिद्दीक दे एहसान दा बदला इको खुदा अता करे सारी जिंदगी खर्च करे ना रहे सारी जिंदगी दे ना रहे मुईने मोहम्मद करीने मोहम्मद मुईने मोहम्मद करीने मोहम्मद या सारे मोहम्मद जमीने मोहम्मद अमाने मोहम्मद अमीने मोहम्मद अबू बकर सिद्दीक दीने मोहम्मद सुभान
अल्लाह तक मेको सोने नबी दी जमात दे नबी दे सहाबा दी नबी दी सारी अहले बैत दी सच्ची मोहब्बत भी देवे इत्तबा दी तौफीक भी अता फरमावे अल्लाह तवारी मेरी हाजिरी को कबूल करे यार जिंदा सोहबत बाकी छोटे बच्चे नाबालिग क्या है जी छोटे बच्चों का वालिदैन निकाह पढ़ा देते हैं अब जायज है इजाजत है अगर अब्बा अपने छोटे बाल का निकाह पढ़ा देवे पढ़ा सकते हो इजाजत है शरीयत के अंदर कोई ऐसी हद की बात नहीं ये आदे हजरत साहब तंसीख वाले औरत का क्या मसला की भाई खामत से भागी हुई औरत तंसीख वाले फैसले के बाद अगर पहले खामत से रजू करे क्या दीन का हुक्म है क्या भाई ये बड़ा इल्मी मसला है स्टेट पे बयान करने का नहीं तंसीख ने कई सूरत है पहले सूरत रसे सो जो तंसीख का सबब क्या है उन्हें कई असबाब हैं बाज असबाब के अंदर वो सही होती है बाज असबाब के अंदर वो सही नहीं होती ये बड़ा फिकही इल्मी पेचीदा मसला है इतना हल नहीं थी ना हर बंदे दे हालात अलग अलग हैं हर औरत की नौयत भी अलग अलग है देख देख सू शरीयत देख सी कसूर मर्द है या औरत है बाज मौके ते कसूर औरत दा होंदे बाज मौके ते कसूर मर्द दा होंदे उ नौयत को देख के फैसला कीता वेसी हर एक दे वास्ते इक्को फैसला काय नहीं समझा भी है ये क्या प्यार है पढ़ा कारी जबान आ रहा था ये है पुराने सवाल इंतना दे दे बाद दुआ आला जो कुरान ये नहीं पढ़ो तू सब पहले सारे मैं कुछ जनाजे दे अंदरों नहीं दुआ सुना बस अच्छा मो बस तू सब अंदरों नहीं सुनाओ बाद आली को बस सुचे सुना इजाजत नहीं देंगे खाम खा तुस रस्में पिछो क्यों पाए गए हो जरा जरूरी कम है तो नमाज सीखो जनाजे के अंदर वजन दो ही सीखो तरीका सीखो अनपढ़ बंदे कुरान पाक सीखो कुरान पाक सही पढ़ो अजान सीखो ये चीज़ा जरूरी है ठीक है बाकी कुछ ज्यादा जरूरी अगर बंदा बैठा हो तो मेरा रिसाला आया पे जनाजे के मुतल कि वजह है ये रिसाला इन अंदर मैं मसले की वजाहत कर दी थी उलमा तो लबा को फायदा थी मैयत के कफन के ऊपर कशे नहीं लिखनी अल्लाह का वास्ता ही मसले पकाओ मैयत जेरे मेरे कबर के अंदर वेंदी है मेरे दोस्त बुजुर्गो मैं तो सौखी देसी काम दसा जिसम फट वेंदे खून निकल दे कई कैफियत बन वेंजन उत्ते कलमा हो सी या ऐता हो सन उन्हें बेहुरमती थी सी समझ आइए बाकी तुम्हारा ये ख्याल है भाई कलमा लिख सू तो बंदे की बख्शिश थी वैसी मेरा प्यारा ही बख्शिश नहीं भी थी बख्शिश ता थी दी जो बंदे के दिल के विच कलमा हो गई कुछ समझ आइए मुनाफिक मर गया हा सही दे जमाने उनका बेटा नबी दा सहाबी बन गया हा हजरत नबी दी खिदमत आए या रसूल अल्लाह मेरे अब्बे दी नमाज जनाजा पढ़ाओ अल्लाह बख्शिश कर देवे सही रहमत दे समंदर हजरत नबी ने सहाबी दी दिल जोई दी खातिर उनके अब्बे मुनाफिक दा जनाजा पढ़ा दिता जेरे वेले जनाजा पढ़ा के हटे अल्लाह ने कुरान या आयत नाज़िल कर दिता ऐ मेरे पैगंबर तुसा जनाजा क्यों पढ़ाए अज दे बाद कोई मुनाफिक मर वंजे तुसा हमेशा जनाजा नहीं पढ़ावना वला तुसल्ली अला अहद मिनहुम मात अबदा कोई मुनाफिक मर वने तो जनाजा नहीं पढ़ावना वला तकुम अला कब्रे मोए मुनाफिक दी कब्र दे करीब ही नहीं होएना इस्तगफिर नहु औला तस्तगफिर नहु इन तस्तगफिर नहु सभी न मरा तो 70 मरतबा माफ़ दी दुआ करो मैं खुदा काफिर मुशरिक मुनाफिक दी बख्शिश नहीं करेंदा बल्कि हदीस जैसा ही अपना कुर्ता ही नहीं था कफन वास्ते नबी दे कुर्ते दी कफन पवाए ने सही उन्दे मुंह च रुआ पे दहन नहीं सटी है मत्ता बख्शे थी वंजे इदे बावजूद उन्दी बख्शे थी भी थई मेरा प्यारा अगर बंदे दे दिल च ईमान है अगर बंदे दे दिल विच मुहम्मद दा कलमा है उत्ते लिखण दी जरूरत काई नहीं इदा बेड़ा पार है ठीक है इवे रिवाज बड़े वजह तो कब्र दे उत्ते दीवा बंद रहा थे तू जरा वो विच विच सोचना पैदा पे अलवे नहीं अल्लाह दा बंदा उत्ते दीवे बाड़ रहा क्या आई नजरे खाब चरागों की रोशनी आई नजरे खाब चरागों की रोशनी क्या फायदा जो कब्र पे जलते रहे चराग कब्र ते
दीवे बनने की जरूरत नहीं, ऐसा कम करके बन जो कब्र दे विच दीवा बले। अगली मस्जिद बनाई है कब्र दे विच दीवा बले, आगे इंशाल्लाह दोना के इंशाल्लाह उच्चा के इंशाल्लाह कब्र को पक्के बनावन की जरूरत काई नहीं, कब्र दे उते चूना खच करन की जरूरत काई नहीं, कब्र दे उते कई भी पला लिखन की जरूरत काई नहीं, कफन दे लिखन की जरूरत काई नहीं, अहदनामा कब्र दे लिखन की जरूरत काई नहीं, कब्र दे विच कुरान रखन की जरूरत ही काई नहीं, कब्र दे विच कई शय रखन की जरूरत काई नहीं, सिर्फ कफन दे अंदर लपेट के मुर्दे को दफन कर उतो खून निकल सी, कफन होंदा ही तऊ है जो बंदे दा खून जज्ब कर खिने। समझाइए, अल्लाह समझने की तौफीक देवे। बाकी वाले किताबों उनसे आयो है शौक वाले बंदे जरूर खिन मजाए, चेहरे वाली किताब ना मांगे निशान आ गए, मैं इजाफा करके लिखे चेहरे का मसला, दाढ़ी का मसला, मुछे का मसला, अखी का मसला, पटके का मसला, फिर बट्टे का मसला, सुरमे का मसला, कज्जल का मसला, औरत के बना सिंगार का मसला, पाउडर सुरखी का मसला, दाढ़ी का मसला, औरत के सिर के वाले का मसला, चेहरे के पर्दे का मसला, बुढ़ड़ी के मुशाक का मसला। यही किताब चेहरे वाली जी अगर घिन में सो आप पढ़ सो घरवाली को पढ़े सो बेपना फायदा थी सी। भी अभी दूसरा चीज आए हैं इरशादात अली बना तुम नबी नवी किताब आ गई है, मैं इन अंदर शिया उलमा दे किताबे विचो 60 वाला पेज कीते मोहम्मद जब बेटा चार। आजकल कई मलंग इनकार वादे करें, मेरे नाना सी रहमतुल्लाह अलैह ने शिया आलम नाल मुनाजरा कीता अदालत, आजकल 55 साल पहले लोग पता करें 55 साल पहले मुनाजरा कीता ने अदालत के अंदर हजरत ने जेरी दलील उन्हें दी किताब जो पेश कीती है, जज पढ़ के हैरान थी गया, फैसला लिखियो तो उसकी दा अकीदा ही सच्चा है, सुन्नी मजहबी सच्चा है, नबी दी थी एक नहीं मोहम्मद जती चार, वो फैसला जरा असल नाना सी रहमतुल्लाह तआला अलैह अपने हाथ लाल मैं को दे गए हैं, बाबा रख तेरे कम आसी उनका मैं नकल करके इन किताब दे विच ला दिते। अदालत दा असल फैसला अंग्रेजी मतनी नाले तर्जमा भी नाले पढ़ के तुम्हारा हाथ ठंडा थी सी, असल जिवें नबी दे सहाबा दे गुलाम है इवें नबी दी अहले बैत दी गुलाम है, नबी दी थी इक नहीं नबी जतियां चार, एक किताब लाजवाब आई हुई है, ये भी किन वजह से फायदा थी सी। और हजरत अली के इरशादात मैं शिया किताबें में जो जमा की थी, हजरत अली का कलमा, अली का वुजू, अली की बांग, अबू बकर उमर के बारे पीर अली का फैसला, ये परसों बेपनाह फायदा थी सी, जिवें सिद्दीक सारा दीन है अली इवें सारा दीन है, जिवें असा अबू बकर उमर उस्मान के गुलाम है, मेरे प्यारे दोस्त बुजुर्गों असा हजरत अली के इवें गुलाम है, ये शजरे आए हुए हैं, ये कैलेंडर खिन वजह है घर ले सो बरकत थी सी, इंशाल्लाह सारे कैलेंडर कीमतियन और अहले बैत दे नाम हजरत अली दा नाम मुबारक भी लिखा होए, जदे घर वट्टे पोंदन इंशाल्लाह वट्टे ना पोसन, जदे घर बंदे बेहोश थीन बंदे बेहोश ना थीसन, हजरत अली दा नाम पाक, हजरत अली दी औलाद दे नाम पाक आई होन बरकतें रहमतें, ए चीजा बड़ा कीमतियन, ए खिनवे सो इंशाल्लाह बेपनाह फायदा थीसी, अल्लाह तोरे घर रे तोरे माल रे तोरे रिस्क की बरकत भी फरमावे हिफाजत भी फरमावे जिंदगी बाकी मुलाकात बाकी वला खुदा वना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। देख इनो टाइम तोरे सामने اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللہ یہ پروگرام قبول فرما ہدایت کا ذریعہ بنا سب واسطے نجات کا سبب بنا اللہ تمام حاضرین دی حاضری قبول فرما بیماریں کو شفا عطا فرما مریضوں کو صحت عطا فرما بے اولادوں کو اولاد عطا فرما گمراہوں کو ہدایت عطا فرما بے دینوں کو دین عطا فرما بے سمجھے کو سمجھ عطا فرما جتنے بزرگ دنیا تو چلے گئے مسلمان مرد عورتاں اللہ ساری دی بخشش فرما سارے دے قبرے تے رحمت دی بارش نازل فرما इलाही बख्श है फौजी बीमार है अल्लाह को सेहत कामला अता फरमा वे भी जितने लोग मर्द औरत बीमार हैं अल्लाह सबको शिफाए कामला नसीब फरमा अल्लाह सारे सारे दुआएं को कबूल फरमा व सल्लल्लाहु तआला अला नबी अल करीम व अला आलिही व सहबी अजमईन आमीन।